कुछ पिल्ले हैं जो मेरे ही टुकड़ों पर पले हैं, और देखो इन पिल्लों को जो कुत्तों पर भौंकने की औकात नहीं रखते, वो शेर को काटने चले हैं। कुछ ऐसा करूंगा कि वो आंखें बंद भी करेगी तो भी उसे मेरा चेहरा दिखाई देगा। मैं उस बेवफा का नाम हल्के से लूंगा लेकिन सारी दुनिया को सुनाई देगा। होली पर वो लड़कियां भी अपने अंदर की होलिका जला लें जो लड़कों से दशहरे पर अंदर का रावण जलाने को कह रही थी। मेरी पीठ के पीछे जितना मुंह चलाते हो उतना अगर दिमाग चलाया होता तो आज मुझसे आगे होते। तुम हमें क्या बदनाम करोगे? हम तो पहले से बदनाम हैं, और यह शख्स जो तुम्हें सीधा साधा और शांत दिखाई देता है, इसके अंदर तूफान है। जमीन पर टिक नहीं सकते और आसमान की बातें करते हैं। आजकल कुछ लोग अपनी औकात भूल बहुत ऊंची ऊंची बातें करते हैं। बेटे तुम अभी छोटे हो, समझा करो, आग से नहीं खेलते, और ये लहजा थोड़ा ठंडा रख के बात किया करो। गर्मी तो हम सूरज की भी नहीं झेलते। कुछ लोगों को मेरी बातें कील की तरह चुभती हैं, इसीलिए वो हमसे दूर रहते हैं। सच बोलने की आदत है मेरी, इसीलिए वो हमें बदतमीज कहते हैं। कि वक्त आ रहा है कामयाबी का नशा बेहिसाब करना है, और जब पीठ पीछे मेरे कुत्ते भौंकते थे, बेटा सामने आ जाओ, तुम्हारा भी हिसाब करना है। दूसरों को जलाना एक हुनर है जो मुझे बखूबी आता है। तुम जल रहे हो तो जल के राख हो जाओ, मेरे बाप का क्या जाता है। जानता हूं तुम बेवफा हो, खड़े खड़े तुम्हारी गलतियां बता सकता हूं, पर पता नहीं क्यों इतनी मोहब्बत है तुमसे। तुम्हारे लिए जमाने में आग लगा सकता हूं। बहुत शरीफ हूं मैं, बस जब तक कोई उंगली ना करे। पता नहीं कुछ लोग अपनी औकात क्यों भूल जाते हैं, बार बार हमसे भिड़े जा रहे हैं। एक छोटा बच्चा नहीं डरता जिनसे, वो अपने बाप को डरा रहे हैं। कि प्यार इतना आसान नहीं, सच्चा प्यार इम्तिहान लेता है। और ये जो आजकल के आशिक कहते हैं आई लव यू, दुनिया के सबसे सस्ते 3 शब्द आजकल कोई किसी से भी कह देता है। कुछ लोगों को बहुत गहराई से जाना है मैंने, जो खुद को मेरा दोस्त बता रहे थे। चेहरे पर मुस्कान और बातें बहुत प्यारी करते थे, लेकिन पीठ पीछे खंजर छिपा रहे थे। एक बार कह दो तुम्हें पसंद है वो, तुम्हारा हाथ खुशी खुशी छोड़ दूंगा। और एक बात उसे समझा देना, अगर उसकी वजह से तुम्हारी आंख में एक भी आंसू आया तो मैं उसका मुंह तोड़ दूंगा। तुम्हारे जैसे कुत्तों के लिए और 10 हाथों की जरूरत नहीं है मुझे। अकेला तुम्हें और तुम्हारे घमंड को जड़ से उखाड़ दूंगा। सोचने समझने में वक्त बर्बाद नहीं करता मैं, पकड़ूंगा और तुम्हें कागज की तरह फाड़ दूंगा। जो पसंद थी मेरी तुम में, लगता है वो अब कहीं खो गई। तुम्हें मौसम की तरह यूं बदलते देख जाने मन, मुझे अपनी पसंद से नफरत हो गई। कहा था बहुत मोहब्बत है तुमसे, तुम्हारे लिए अपनी जान दे दूंगा, फिर भी छोड़कर चली गई। ख्वाबों में आती हो ठीक है, अब कभी सामने मत आना, जान ले लूंगा। जो कहते हैं तो कुछ नहीं कर सकता, मेरा वादा है उनसे, ऐसा समय लाऊंगा मजबूर हो जाओगे कहने को, जो तू कर सकता है वो कोई नहीं कर सकता। कुछ कान के पीछे कुछ ज्यादा ही चीख रहे हैं। बाप से कैसे बात करते हैं बेटा सिखा दूंगा। और मुंह बहुत ज्यादा चल रहा है तुम्हारा, मैं सिर्फ 2 शब्द कहूंगा और तुम्हें तुम्हारी औकात दिखा दूंगा। जिंदगी में काम ऐसा करो कि नाम हो जाए, या फिर नाम ऐसा करो
कि नाम सुनते ही काम हो जाए। तुम मेरी ना होकर किसी और की हो जाओ, ये मैं होने नहीं दूंगा। कुछ लोग हैं जो हैं कुछ नहीं, पर उनकी अकड़ नहीं जाती। ये किसी दिन पिट के मानेंगे, उनकी प्यार से बात उनकी समझ नहीं आती। आप अपना काम कीजिए, हमें हमारा काम मत सिखाइए। बहुत धोखे खाए हैं जिंदगी में, अब और धोखे नहीं चाहिए। हम अपने रास्ते पर ठीक हैं, आप अपने रास्ते जाइए। अगर मैं तुम्हें अच्छा नहीं लगता तो भाड़ में जाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। टिकटॉक एक जंगल है और मशाल आ चुकी है, तो समझ लो जंगल में आग लगने वाली है। बहुत कमाल का हुनर है मुझ में लिखने का, मैं 2 लफ्जों में तुम्हारी औकात लिख सकता हूँ। बात को सिर्फ सुनिएगा नहीं, समझिएगा। ये आजकल के आशिक सिर्फ जिस्मों पर मरते हैं, क्योंकि जिनका प्यार सच्चा है वो ब्रेकअप के बाद भी सामने वाले की इज्जत करते हैं। किसी ने कहा था जलो मत, बराबरी करो। मैं कहता हूं तुम जल ही लो, क्योंकि बराबरी तुमसे होगी नहीं। अमीर इतना बनो कि कितनी भी कीमती चीज हो जब चाहे खरीद लो, और कीमती इतना बनो कि कोई भी अमीर से अमीर तुम्हें खरीद ना सके। पहले नोटबंदी, फिर घरबंदी, मोदी जी एक बंदी और दिला दो बस। बाबू कल रास्ते में मैंने तुम्हें किसी और के साथ देखा था, कौन था वो? बाबू तुमने किसी और को देखा होगा, मैं तो पूरा दिन घर में ही थी। तुम्हें रास्ते में चलते कभी मेरे जैसा कोई देखा है क्या? और बाबू जरा देख के बताना, यहाँ कुछ लिखा है क्या? पुलिस वाले भाइयों से एक निवेदन है मेरा कि अगर मेरा दोस्त बाहर दिखाई दे, उसमें 2 नहीं 4 लाठी फालतू मारे, क्योंकि वो एक लौती औलाद है मेरी और मैं उसे खोना नहीं चाहता। दिन खराब है इसलिए शांत बैठा हूँ। जिस दिन दिमाग खराब होगा, दुश्मनों से लेके मतलबी दोस्तों तक सबका हिसाब होगा। किसी की मजबूरी का इतना भी फायदा मत उठाओ कि जब उसकी खामोशी टूटे वो तुम्हारी धज्जियां उड़ा दे। काफी शरीफ हूं मैं, पर मैं अपनी शराफत भूल जाता हूं जब लोग अपनी औकात भूल जाते हैं। ये 2 शब्द उन कुत्तों के लिए जो मेरी पीठ पीछे भौंकते हैं कि बेटे पलट के तुम्हें देख भी लिया तो तुम डर जाओगे, और इतनी सी बात तुम्हारी समझ नहीं आ रही, मैं मारूंगा तो मर जाओगे। अगर आपको लगता है कि कोरोना वायरस खतरनाक है तो आप उन लोगों को भूल रहे हो जिनके दिल में भी दिमाग है। मैं अपना हर काम सोच समझ कर करता हूं, और कुछ लोग कहते हैं मैं उन्हें समझ नहीं आता। एक यही बात तो अच्छी है तुम में कि तुम ना समझ हो। मेरे फोन में कुछ लोगों के नंबर ऐड नहीं है। वो क्या है ना, अब मैं थोड़ा बदल गया हूँ। मैं मतलबी लोगों को जिंदगी में तो क्या, अपने फोन में भी ऐड नहीं करता। मेरे सभी दोस्त कुत्ते हैं, मगर अफसोस वफादार एक भी नहीं। जो मुझसे जलते हैं मुझे उन्हें जलाने में और भी मजा आता है, क्योंकि तुम्हें जलाने में जो मजा है वो किसी और चीज में कहा। माई डियर बेस्ट फ्रेंड, ये स्पेशल वीडियो सिर्फ तेरे लिए। मैं कहना चाहता हूँ कि तू घर से बाहर मत निकलियो। अगर तुझे कोरोना हो गया तो मेरा क्या होगा?
तू एक लौती औलाद है मेरी। एक बात सोचकर आज भी गुस्सा आता है मुझे खुद पर कि ये जानते हुए कि तुम बेवफा हो, मुझे आज भी तुमसे उतनी मोहब्बत है। कि तुम ये जो देख रहे हो, नशा और पागलपन मंजिल का, ये कोई मामूली बीमारी नहीं है। और मंजिल पर पहुंचने से पहले थक कर हार कर बैठ जाना, ये तुम्हारी होगी, हमारी आदत नहीं है। ये मोहब्बत का जुआ काफी कमाल खेलती हो, पर इस खेल की कहानी अधूरी है, पूरी नहीं। तुम अपनी बारी खेल चुकी, अब बारी हमारी है, और हर बार तुम इस जुए में जीतो, ये जरूरी नहीं। लड़के करेले की तरह कड़वे ही अच्छे हैं, क्योंकि जो मीठे होते हैं वो लड़के नहीं होते। तुम्हारा मिजाज थोड़ा बदलता जा रहा है। तुम्हें जाने से पहले एक बात बतानी थी, मुझे बदलता हुआ सिर्फ मौसम पसंद है, लोग नहीं। जो खुद बर्बाद हैं वो मुझे क्या बर्बाद करेंगे। ये हड्डी के पीछे भागने वाले कुत्ते हैं, इनके मतलब के दिन तो आने दो। जो तुम्हें भूल गए हैं वो भी याद करेंगे। तुम अपनी औकात से ज्यादा बोल रहे हो, जरा अपना मुंह संभालो वरना बीच में से फाड़ दूंगा। और आसमान में कुछ ज्यादा उड़ रहे हो, थोड़ा जमीन पे रह लो, वरना जितना जमीन के ऊपर हो उतना अंदर गाड़ दूंगा।